नमस्कार। आज मैं बनाऊंगी चॉकलेट केक। चॉकलेट केक के लिए हमें चाहिए बटर। बटर मैंने 100 ग्राम लिया है। मैदा 125 ग्राम। 200 ml मैंने लिया है मिल्क मेड। 3 टीस्पून लिया है मैंने कोको पाउडर। बेकिंग पाउडर 1 टीस्पून। बेकिंग सोडा हाफ टी स्पून और वनीला एक्सट्रैक्ट 1 टीस्पून। तो सबसे पहले हम बटर और मिल्क मेड को बीट करेंगे। यदि आपको और मीठा खाना हो तो इसमें आप 2-3 टीस्पून आप शुगर पाउडर डालें। मिल्क मेड और बटर को हमें स्मूथ एंड फ्लॉपी होने तक फेंटना है। बैटर हमारा एकदम फ्लफी हो गया है। क्योंकि हम केक को बना रहे हैं कढ़ाई में, तो कढ़ाई में हम नमक को गर्म करने के लिए रख देते हैं। कढ़ाई में मैंने 1 कटोरी नमक डाला है। इसमें रख देंगे हम स्टैंड और इसे ढककर 10 मिनट के लिए गर्म होने देंगे, जब तक कि हमारा बैटर तैयार हो रहा है। अब इसमें हमें एक छन्नी लेंगे, इसमें डालेंगे मैदा। इसको छान लेंगे। इसी में डालेंगे हम कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और अब छान लेंगे इन्हें भी। अब इन्हीं सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे। ये थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें हम दूध डालेंगे थोड़ा सा। इसी में डालेंगे थोड़ा सा वनीला एसेंस। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। बैटर हमारा तैयार है। अब हम केक टिन को तैयार कर लेते हैं। ये केक टिन लिया है मैंने।
इसमें ऑयल की ब्रशिंग कर लेंगे। ऑयल या बटर जो भी आपको लगाना है आप लगा सकते हैं। और इसमें डालेंगे मटर। मटर हमने डाल लिया इसमें। अब इसे टैप कर लेते हैं। और दूसरी तरफ हमारा नमक भी गर्म हो गया, तो अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। अब हम इसके ऊपर रखी हुई थाली को उतार लेंगे। इसमें रख देंगे केक टिन। और इसे ढक देते हैं हम। और इसे लो फ्लेम पे हमें 45 से 50 मिनट तक पकने देना है। उसके बाद हम चेक करेंगे हमारा केक तैयार है कि नहीं। 50 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बार चेक कर लेंगे। हम नाइफ से चेक करेंगे। देखिए नाइफ एकदम क्लियर आ रहा है, तो इसका मतलब हमारा केक तैयार है। हम गैस को ऑफ कर लेंगे। तैयार है हमारा चॉकलेट केक। तो अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तैयार है हमारा चॉकलेट केक। अब मैं इसे आपको कट करके दिखा देती हूँ। देखिए आप देख सकते हैं कितना स्पंजी और सॉफ्ट है।